शट डाउन और टर्न अराउंड में क्या फर्क होता है? आज की वीडियो में हम शट डाउन और टर्न अराउंड को डिस्कस करेंगे। कुछ लोगों का सवाल होता है कि शट डाउन क्या होती है। बेसिकली शट डाउन की अगर हम बात करें तो किसी भी ऑयल एंड गैस कंपनी में अगर प्लांट का कोई ऐसा हिस्सा है या कोई ऐसा इक्विपमेंट है जो अपनी प्रोडक्शन रेट ना दे रहा हो, उसमें कोई खराबी होती है या कोई और मसला उसमें आ जाता है या उसको अपग्रेड करना पड़ जाए, उसके लिए शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए प्लांट को बंद किया जाता है या उस प्लांट के उस हिस्से को बंद किया जाता है, उसे हम शट डाउन कहते हैं। शट डाउन और टर्न अराउंड में बेसिकली इतना खास डिफरेंस नहीं है। टर्न अराउंड जो होती है वो थोड़ी सी लंबी होती है और शट डाउन छोटी होती है, और टर्न अराउंड प्री प्लान्ड होती है और शट डाउन प्री प्लान्ड भी हो सकती है और अनप्लान्ड भी होती है। आइए हम डिटेल से इसको डिस्कस करते हैं। शट डाउन और टर्न अराउंड, अगर हम इसकी नेचर की बात करें तो शट डाउन में टेम्परेरी स्टॉपेज होती है, प्लान्ड और अनप्लान्ड। प्लान भी हो सकती है, प्रॉपर प्लानिंग से काम किया जा सकता है, और अनप्लान्ड। प्रॉपर प्लानिंग से मुराद यह कि अगर कोई इक्विपमेंट इमरजेंसी तौर पर बंद हो चुका है, उसमें कोई खराबी आ चुकी है, इमरजेंसी अगर आपने काम करना है तो वो अनप्लान्ड होगा, और प्लान्ड जो आप प्रॉपर प्लानिंग के साथ करते हैं। कॉम्प्रिहेंसिव स्टॉपेज, प्लान्ड एंड शेड्यूल। टर्न अराउंड जो होती है वो प्रॉपर प्लान्ड होती है और शेड्यूल्ड होती है कि हमने 4 साल 5 साल 2 साल के बाद प्रॉपर हमने प्लांट की मेंटेनेंस करनी है, उसके लिए हमने प्लांट को बंद करना है और उसके लिए मैन पावर बुला के जो भी उसमें एक्टिविटीज हैं उसको हमने परफॉर्म करना है। ड्यूरेशन, शटडाउन। शटडाउन शॉर्ट पीरियड इमीडिएट इश्यूज, शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होती है और इसमें इमीडिएट इश्यूज जो होते हैं उसको हम सॉर्ट आउट करते हैं। टर्न अराउंड, टर्न अराउंड लॉन्गर, वीक टू मंथ, वीक्स से मंथ के दरमियान, मतलब 1 महीने की भी हो सकती है, 2 महीने की हो सकती है, 3 महीने की, 4 महीने की, लेकिन प्री प्लान्ड होगी। अगर एक टर्न अराउंड स्टार्ट हो रही है तो मे बी पिछले 6 महीने 8 महीने 10 महीने से उसकी प्लानिंग चल रही होगी, या सालों से उसकी प्लानिंग चल रही होगी। परमिट होंगे, परमिट बन रहे होंगे, रिस्क असेसमेंट बन रही होंगी, ये सारी चीजें बन रही होंगी। स्कोप, स्पेसिफिक यूनिट, पार्ट ऑफ कैट। स्पेसिफिक यूनिट, शटडाउन में हम एक स्पेसिफिक एरिया को डाउन करते हैं और उसमें हम वर्क करते हैं, या कोई ऐसा इक्विपमेंट हो जो प्रोडक्शन रेट ना दे रहे हो तो उसकी खराबी को हम सॉर्ट आउट करते हैं, तो उसके लिए शटडाउन होती है। टर्न अराउंड मेजर यूनिट, टर्न अराउंड में हम मेजर यूनिट, प्लांट का पूरा हिस्सा, मेजर यूनिट से मुराद यह है मेजर प्लांट का पूरा हिस्सा, पूरे प्लांट को बंद करके तो उसकी जो भी खराबी है, जो भी उसमें मेंटेनेंस करनी है वो हम करेंगे। पर्पस, इमीडिएट रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस, और टर्न अराउंड एक्सटेंसिव मेंटेनेंस, अपग्रेड्स एंड रिपेयर। टर्न अराउंड शटडाउन्स में हम इमीडिएट जो छोटी मोटी खराबी है उनको हम ठीक कर देते हैं, और टर्न अराउंड में हम प्रॉपरली अपग्रेड करते हैं। कोई भी इक्विपमेंट है उसमें जो भी अपग्रेड करनी है, उसकी प्रोडक्शन रेट डाउन हो रही है तो उसको हम सॉर्ट आउट करते हैं। कॉस्ट, दोनों कॉस्टली होती है, शटडाउन्स भी कॉस्टली होती है और टर्न अराउंड भी कॉस्टली होती है। शटडाउन कॉस्टली ड्यू टू लॉस प्रोडक्शन एंड इमरजेंसी रिपेयर। कॉस्टली क्यों होती है? इमरजेंसी के तौर पे अगर एक इक्विपमेंट की प्रोडक्शन आ रही है, एकदम से उसमें खराबी आ गई और वो बंद हो चुका है, इक्विपमेंट प्रोडक्शन रेट नहीं दे रहा, तो उसके लिए लॉस में जाएगी कंपनी। तो शटडाउन्स में इस तरीके से पैसे जाया हो सकते हैं, कॉस्टली हो सकते हैं। और टर्न अराउंड ड्यू टू देयर स्केल, टर्न अराउंड और एक्सपेंसिव, क्योंकि ये लार्ज अमाउंट ड्रॉप होती है, इसके लिए हमने मैन पावर्स को हायर करना होता है, प्लांट को पूरा बंद करना पड़ता है, तो इसके लिए ये ज्यादा कॉस्टली होती है। इस वीडियो में आपको मैंने टर्न अराउंड और शटडाउन के मतलब काफी कुछ बता दिया। अगर आपका इसके मतलब कोई सवाल हो तो कमेंट में बताएं, और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कमेंट करें। थैंक यू।